आपको बहुत ज्यादा सुकून मिलेगा। एक दफा आप इसको मेरे कहने पर बनाकर पिए, इसके आपको इतने अच्छे रिजल्ट मिलेंगे कि आप इसको दोबारा खुद बनाकर पिएंगे। ये किस लिए? अगर आपको गले में बहुत ज्यादा खिचखिच महसूस हो रही हो, बहुत ज्यादा खांसी आ रही हो, आपका गला बहुत ज्यादा दुख रहा हो और आवाज बिल्कुल बंद हो चुकी है, आपसे बोला भी नहीं जा रहा और बलगम की वजह से सीना भी जाम हो चुका है। अक्सर ऐसा भी होता है कि हम बहुत ज्यादा मुरक्कन ग़िज़ाएं खा लेते हैं जिसकी वजह से भी हमारा गला बंद हो जाता है, या अक्सर पेट में गैसेस हो जाती हैं जिसकी वजह से भी खांसी आना शुरू हो जाती है। तो कोई भी वजह हो, आप इस कहवे को बनाकर पिए, आपको इसके फौरन रिजल्ट मिलेंगे। सारी चीजें तकरीबन आपको घर से ही मिल जाएंगी। तो इस जादुई